गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो गाइस, आज लेके आ चुका हूँ काफ़ी टाइम के बाद लॉन्ग वीडियो। ठीक है, आप लोग को कमेंट आ रहा था तो मैंने सोचा चलो बना देते हैं लॉन्ग वीडियो। तो कैरम पास अनबॉक्सिंग का वीडियो होने वाला है। ठीक है, एंड प्रीमियम प्लस पास है। ठीक है, जो कि बाय किया था मैंने। सो मैंने सोचा वीडियो अपलोड कर देता हूँ, लॉन्ग वीडियो। ठीक है, सो फुल अनबॉक्सिंग होने वाली है। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को फुल वॉच करना। ठीक है, एंड लाइक कर देना यार वीडियो को। ठीक है, एंड फुल वॉच करना। सो गाइस, पूरा दिखाने वाला हूँ क्या क्या ओपन होता है क्या नहीं। ठीक है, एंड प्रीमियम प्लस पास का फ्रेम दिखाने वाला हूँ, एंड नॉर्मल। ठीक है, वो तो आपको पता ही होगा, एंड प्लस का भी दिखाने वाला हूँ। ठीक है, तो वीडियो में एंड तक वॉच करना। ठीक है, तो मैं मिलता हूँ ठीक है बाद में। ठीक है, जब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर। आप लोग वॉच करो वीडियो को। चलिए शुरू करते हैं।